खबर आज शाम 5 बजे फाजिलपुर में अचानक आंधी। ये तूफान ज्यादा तेज नहीं था, दरमियाने दर्जे का तूफान था। ना बहुत हल्का ना बहुत शदीद, बस सातनाक हर कोई थोड़ी देर के लिए रख गया। बारिश भी हुई, लेकिन वो अभी ज्यादा आने थी। थोड़ी देर के लिए हल्की बारिश बरसी। दूसरे शहरों में क्या सूरत हाल है इसका हमें इल्म नहीं। फाजिलपुर में जो तूफान आया वो आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं कि आप अक्सर शहर से ये खबर देख रहे हैं। ऐसी मज़ीद सादा और ताज़ा खबरें देखने के लिए हमारा चैनल फाजिलपुर न्यूज़ जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी दबाएं ताकि कोई खबर आपसे न छूटे। यह है आपका अपना चैनल फाजिलपुर न्यूज़।